हेलो दोस्तों, सीपीसीटी एग्ज़ाम को अभी मात्र 15 दिन के लगभग बचे हुए हैं और हम अभी देखते हैं कि सीपीसीटी से संबंधित आगामी भर्तियां कौन कौन सी आने वाली है, जिसमें सीपीसीटी मांगा जाएगा। नंबर 1 में है पटवारी के, जो आपको दिखाई दे रहे हैं 4000 पद। आरक्षकों में 5000 के लगभग, जिसमें आईटी से संबंधित पद होंगे और एमपी ग्रुप 2 सब ग्रुप हो। फिर उसके बाद है जबलपुर के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो पद निकलते हैं 4000 के लगभग, वो भी आने वाले हैं। तो दोस्तों, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इंग्लिश और हिंदी दोनों टाइपिंग में प्रैक्टिस कर रहे हैं और आपकी स्पीड हिंदी में जैसे 20 मांगी जा रही है, लेकिन अगर आपकी 25 तो आना ही चाहिए और इंग्लिश में 30 मांगते हैं तो इंग्लिश में 35 के लगभग आना चाहिए। अगर नहीं आ पा रहा है तो मेरा आपको एक सुझाव है कि आप कम से कम हिंदी टाइपिंग की प्रैक्टिस तो कर ही लीजिए, क्योंकि हिंदी प्लस कंप्यूटर 2 सेक्शन में अगर पास हो जाते हैं तो आपका सीपीसीटी जो आगामी भर्ती होगी उसमें बहुत ही काम का है। इसलिए अगर आप इंग्लिश में कमज़ोर हैं तो अपनी हिंदी को मजबूत कीजिए। हिंदी बहुत ही ज़रूरी है एमपी में जो भी आगामी एग्ज़ाम होने वाले हैं उनके लिए। और अभी जो आपको ये चांस मिला है, लगभग 1 साल के बाद अभी जो एग्ज़ाम सीपीसीटी हो रही है, तो ये चांस जाने मत दीजिए। अभी आपके पास 15 दिन है, इसलिए हिंदी टाइपिंग की प्रैक्टिस पूरे ज़ोर से करिए। और अगर इंग्लिश नहीं हो पा रही है तो इंग्लिश को छोड़ दीजिए और केवल हिंदी पर फोकस कीजिए। और कंप्यूटर सेक्शन पे, कंप्यूटर में आपको केवल 38 से 39 नंबर लाना है 75 में से, जो आप आसानी से कर सकते हैं। और मैं अपने वीडियो के माध्यम से आपको वो क्वेश्चन बता भी रहा हूँ कि कौन से करना है। आप वो क्वेश्चन पढ़े और अपनी एग्ज़ाम को निकाल सकते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर आप पूरे पढ़ लीजिए। वेबसाइट का मैंने आपको एक वीडियो बनाया है, उसको देखें। और धन्यवाद।